हम लोग अभी वार्म अप कर रहे हैं, क्योंकि वार्म अप करना बहुत ज़रूरी है। एक्सरसाइज करना जो भी हो, आप लोगों को फिटनेस के लिए जो भी करना चाहिए, योगा करना चाहिए। हम योगा भी करेंगे, अब देखेंगे योगा नहीं, बाद में देखेंगे। योगा भी करेंगे, एक्सरसाइज भी करेंगे, सब कुछ करेंगे, बुकडाउन भी, पुशअप भी करेंगे, सब कुछ करने वाले हैं। अब वार्म अप करने वाले हैं। देखिए, पहले हमारा वार्म अप ऐसा होता है, हमारा जो आर्म से आपको करना चाहिए यूँ ना कि हाथ, कर लिया। क्योंकि बहुत गर्मी है, इसलिए